We are doing questions from different medical entrance examinations which were held in 2015. There are so many boards in India and all are having their entrance examination for medical seats. Okay, so we have made a collection of those questions which were asked in year 2015, very recently, and we are trying to solve it. And we are doing now is wave optics part 2. So this question which was asked is here before you. A beam of light containing wavelength 6500 angstrom and 5200 angstrom. There is one beam which is having both the wavelengths. Okay, then it will make two separate patterns. Okay, the width of the bright fringes because of the both wavelengths will be different, because we know width of the fringe is equal to lambda d by d in interference fringe. So this lambda is different, so width will be different. That means for one light, one color of light, the width will be small. For other, the width will be larger. So if we have on the screen we have two colors, say this is center and here there are both colors, then this is the bright for one type of color. Okay, now this wavelength is a larger wavelength, this one, blue one. The red wavelength this blue is a smaller wavelength and red is a larger wavelength. If red is a larger wavelength, width will be more, and we say this width is more, like this. Then second will be here somewhere, third will be here, fourth will be here. So in the first one there is certain distance, in the second distance become larger, in the third distance become even larger, in the fourth distance has become so large that it is coinciding with the next blue. So what happens here? This is blue width and this is red width. Isko thoda dhyan se samajhiye. Red ka lambda bada hai to uski width badi hoti hai, ब्लू का लैम्डा छोटा है तो ब्लू की विड्थ छोटी होती है. अब पहली ब्लू यहाँ बनी, दूसरा यहाँ बना, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, और रेड भी ऐसे आगे बढ़ता चला गया. तो रेड इसके ऊपर है, पहली बार थोड़ा सा ऊपर, फिर और ऊपर, फिर और ऊपर, और उसके बाद और ऊपर इससे चला गया, और इस तरह से ऊपर जाते जाते ये यहाँ, और इसके बाद वाला जो है ये अगले से मिल गया. तो रेड देखिए, एक, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, एंड ब्लू, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स. सिक्स ऑफ द ब्लू आर इक्वल टू फाइव ऑफ द रेड एंड दे कोइंसाइड हियर. दिस इज द स्टोरी व्हाट इज रिटन हियर. ओके, नाउ अगेन वी रीड इट. They form interference fringes. What is the least distance from the central maxima, where the bright fringe due to both wavelengths coincide? यहाँ पर दोनों की bright fringe coincide होती है, और ये हमसे पूछ रहे हैं कि central maxima से ये वाला distance y कितना है, कितने distance पर जाके इनकी ब्राइट फ्रिंज मिलेगी. यहां से हमने स्टार्ट किया, सेंटर में तो मिलेगी मिलेगी,
उसके बाद क्या होगा, इसकी ब्राइट यहाँ तो इसकी ब्राइट ऊपर अलग हो गई, और अलग हो गई, और ज़्यादा अलग हो गई, और यहाँ पर और ज़्यादा अलग हो गई, और यहाँ इतनी ज़्यादा ऊपर चली गई कि अगले वाले से मिल गई। ये इस तरह से हमने क्या देखा कि एक जगह पर जाकर फिर से दोनों आपस में मिलते हैं, राइट। तो हमको ये हाइट पूछी जा रही है। अब इसके लिए हम कैसे करते हैं कि मान लीजिए सपोज देयर आर एन एन ब्राइट फ्रिंजेस फॉर एन ब्राइट फ्रिंजेस फॉर 6500 एंगस्ट्रॉम। ओके, 6500 एंगस्ट्रॉम, ये लैम्डा। अब उसके बाद जो दूसरा है, दूसरा है 5200 एंगस्ट्रॉम। तो पहली चीज हमारे दिमाग में ये आनी चाहिए कि 5200 एंगस्ट्रॉम इन दोनों में से कौन सा है, यहाँ पहुँचेंगे तो ज़्यादा किसकी होंगी। तो आंसर है ज़्यादा फ्रिंजेस उसकी होंगी जिसकी विड्थ छोटी होगी। छोटी विड्थ किसकी होगी, जिसका लैम्डा छोटा होगा। तो ये जो छोटा लैम्डा है इसकी विड्थ कम है, कम विड्थ है तो इसको ज़्यादा स्टेप चलने पड़ेंगे। तो ये इसकी विड्थ कम है, फ्रिंजेस ज़्यादा बनेंगी, सीढ़ियाँ ज़्यादा बनेंगी। कितनी ज़्यादा बनेंगी, पहली बार जब ये मिलेगा तो इनमें से और इसका डिफरेंस कितना होगा, वन का। देखिए ये दोनों पहला और ये दूसरा बाहर चला गया, तीसरा चौथा यहाँ पर जाकर ये दोनों मिले। क्यों, क्योंकि ये डिफरेंस कितना हो गया, एक फ्रिंज विड्थ का डिफरेंस हो गया। तो ये अगर यहाँ पर एक की एन ब्राइट फ्रिंजेस बन रही हैं तो इसकी उससे एक ज़्यादा बनेगी, और ये कितनी फ्रिंजेस होंगी, एन प्लस वन, एन प्लस वन फ्रिंजेस, और ये कितनी एन फ्रिंजेस। और इन दोनों की क्या चीज़ बराबर है, वाई। ये हमको निकालना है कि ये वाई कितनी है। अब इस वाई में ब्राइट फ्रिंजेस इसकी बनती हैं तो हमारे को इक्वेशन कहाँ मिलेगा। तो आंसर है इक्वेशन हमें इस तरह से मिलेगा, द डिस्टेंस, ओके, इस डिस्टेंस का फॉर्मूला हमको पता है, और ये डिस्टेंस का फॉर्मूला, दोनों की हाइट बराबर है तो ये हमने ले लिया वाई फॉर y इज इक्वल टू, इससे कैलकुलेट करिए हमारा फॉर्मूला क्या है, n लैम्डा d बाई डी, ये n लैम्डा d बाई डी। जब इसको हम इसके लिए लगाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, लैम्डा 6500 इंटू 10^-10 इंटू d डिवाइडेड बाई डी। ये इसलिए क्योंकि हम जो पैटर्न बना रहे हैं उसके लिए ये वाला डी और ये वाला डी, ये तो दोनों के लिए एक है क्योंकि ये दोनों का कॉम्बिनेशन है वेव्स का। ओके, तो ये बना वाई 6500 के लिए, और यही वाई किसके लिए बनेगा, हाँ इस वाई में हमारी कितनी फ्रिंजेस आई हैं, एन, सो वी राइट हियर एन। लेकिन इसी वाई की कैलकुलेशन अगर हम स्मॉलर वेवलेंथ से करते हैं तो इस वाई की कैलकुलेशन में कितनी फ्रिंजेस आएंगी, मोर देन वन, मोर देन एन, वन मोर, सो दिस विल बी एन प्लस वन फ्रिंजेस ऑफ 5200 इंटू 10^-10, और d अपॉन d सेम रहेगा। नाउ दिस इज हाइट अप टू दिस मच, दिस इज ऑल्सो हाइट अप टू दिस मच, वन इज कैलकुलेटेड बाय दिस कलर, अदर इज कैलकुलेटेड बाय दिस कलर। इसके लिए एक फ्रिंज एक्स्ट्रा,
तो ये दोनों आपस में कैसे हो गए इक्वल। अगर ये दोनों इक्वल हो गए तो हमको इक्वेशन क्या मिला, हमको इक्वेशन मिला दिस इज सेम, और फाइनली हमें क्या मिला n इंटू 65 ओके 65 n 65 n is equal to 52 n plus 1 ये आ गया। अब इट्स वेरी सिंपल, 65 n में से 52 n इधर माइनस कर दीजिए तो 65 minus 52 n is equal to 52. Therefore, 13 n is equal to 52. Therefore, n is equal to 4. अब n किसका था, n था जिसकी वेवलेंथ बड़ी है, रेड वाला। तो रेड की कितनी, 1, 2, 3, 4, और ब्लू की कितनी, 5। तो रेड की 4 और ब्लू की 5, ये दोनों आपस में, ये 4 में जितनी हाइट अचीव करेगा ये 5 में उतनी हाइट अचीव करेगा, 1, 2, 3, 4, 5 ये, और दोनों की हाइट यहां जाकर मैच हो गई, यहां पर मैच हो गई। देख लीजिए ये इस तरह, ओके, सो दिस इज 1, 2, देन दिस इज 3 एंड दिस इज 4, 1, 2, 3, 4 फ्रिंजेस। ब्लू की हमने देखी 1, दिस इज 2, दिस इज 3, दिस इज 4, दिस इज 5, 5 फ्रिंजेस, 4 फ्रिंजेस, यहां जाके फिर दोनों कॉमन हो गए। तो यहां कॉमन थी, उसके बाद यहां कॉमन है, फिर यहां कहीं कॉमन होंगी, एंड आई कैन टेल यू कि यहां पर कॉमन कब होंगी, जब ये होगी 10 और ये होगी 8। वी नो 5 का टेबल और 4 का टेबल, हर जगह वो मैच होते जाएंगी। तो इसके लिए इसमें एक शब्द क्या है, मिनिमम डिस्टेंस, यहां भी करती हैं, यहां भी करती हैं, हमको मिनिमम लेना है व्हेन दे आर इंटरफेयरिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, व्हेन दे आर ओवरलैपिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, दैट इज द मिनिमम डिस्टेंस। तो ये वाई हमको चाहिए, लेकिन अभी तक हमने निकाला क्या है एन, और वाई निकालना इज वेरी इजी बिकॉज वाई का फॉर्मूला हमको मालूम है, वाई दिस डिस्टेंस इज इक्वल टू एन लैम्डा डी बाई डी, और एन हमने किसके लिए लिया है, एन हमने इसके लिए लिया है, सो दिस वी विल पुट एज 4 इंटू 6500 एंगस्ट्रॉम एंड डी अपॉन डी। अब हमको डी बाई डी की वैल्यू मालूम होनी चाहिए, एंड दिस इज गिवन इन द क्वेश्चन हियर, ओके, डी इज गिवन एज 120 इंटू 10 to the power -2, यस 120 सेंटीमीटर, दैट इज आई विल राइट इट हियर, फोर इंटू लैम्डा, ओके, लैम्डा की वैल्यू हमने यहां से लेनी है 6500 इंटू 10 to the power -10, 120 सेंटीमीटर क्वेश्चन से लिया हमने, तो 120 सेंटीमीटर इज 1.20, और वी कैन राइट इट 120 इंटू 10 to the power -2, दिस इज टू बी डिवाइडेड बाय द डिस्टेंस बिटवीन टू स्लिट्स एंड दैट इज गिवन 2 millimeter, 2 into 10 to the power -3। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, और इसको जब आप पूरा सॉल्यूशन निकाल लेंगे, एंड दिस विल कम आउट टू बी यस 0.16
इंटू 10^-2 मीटर. इफ इट इज लाइक दिस देन 10^-2 मीटर इज ए सेंटीमीटर. सो दिस इज इक्वल टू 0.16 सेंटीमीटर. हमको सेंटीमीटर चाहिए, 10^-2 चाहिए, क्योंकि हमारे सारे आंसर इसमें सेंटीमीटर में हैं. इसलिए ये वाला आंसर हम निकालेंगे और जब ये सेंटीमीटर में आ जाएगा देन वी विल ट्राई टू मैच इट एंड वी फाइंड इट इज ऑप्शन नंबर ए. सो दिस इज अवर राइट आंसर फॉर दिस. थैंक यू. ओके, नाउ वी गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, दिस इज ए थ्योरेटिकल क्वेश्चन. इट सेज फाइंड द राइट कंडीशन फॉर फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन ड्यू टू ए सिंगल स्लिट. तो फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन की कंडीशन हमको याद होनी चाहिए. सिंगल स्लिट, ये सिंगल स्लिट है, यहाँ से हम डिफ्रैक्शन पैटर्न बनाते हैं. तो यहाँ पर जो डिफ्रैक्शन पैटर्न बनता है उसके लिए फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन कैसे बनेगा, तो ये थ्योरी से हमको याद है कि इसका सोर्स ऐसा होना चाहिए कि जो इससे रेज आ रही हैं वो रेज पैरेलल हों. तो यहाँ पर वेव फ्रंट हमारा बिल्कुल स्ट्रेट आएगा. तो ये हमें यहाँ पर एक सोर्स रखा, ये हमने एक लेंस रखा, ये सोर्स इसके फोकस पर है, तो यहाँ से ये सब रेज कैसी हो जाएंगी, पैरेलल. ये रेज जब यहाँ से ऐसे पैरेलल जाएंगी, ओके, तो यहाँ पर प्लेन वेव फ्रंट आएगा और उससे यहाँ पर जो हमको डिफ्रैक्शन का पैटर्न मिलेगा दैट इज फ्राउनहोफर. फ्राउनहोफर्स डिफ्रैक्शन. ओके, तो अगर हम यहाँ पर पैरेलल रेज चाहते हैं और ये प्लेन वेव फ्रंट चाहते हैं, तो प्लेन ये पैरेलल रेज कहाँ से आती हैं? हमने तो बनाई है लेंस के साथ, पर अदरवाइज पैरेलल रेज को कहाँ से आता हुआ माना जाता है? आंसर है द सोर्स मस्ट बी एट इन्फिनिटी. ओके, द सोर्स मस्ट बी एट इन्फिनिटी. अगर ये दोनों नहीं हैं तो सोर्स कहाँ होगा? इन्फिनिटी, दैट इज सन. उससे ये पैरेलल रेज आएंगी एंड वी गेट दी फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन. तो इस सिचुएशन को कौन मैच करता है? यहाँ पर चारों स्टेटमेंट देखिए एंड सी द स्टेटमेंट सी. द सोर्स इज सी. सी सेज द सोर्स इज एट इन्फिनिटी एंड इंसिडेंट बीम इज पैरेलल. सोर्स इज एट इन्फिनिटी एंड इंसिडेंट बीम इज पैरेलल. देन देयर विल बी ए फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन. सो अवर राइट ऑप्शन इज सी. बाकी सब में आप देखिए, सोर्स इज इन्फिनिटी एंड इंसिडेंट बीम हैज कन्वर्ज्ड एट द स्लिट. यानी कि ये दिस इज सिचुएशन नंबर वन. सिचुएशन नंबर टू, बी. बी हमको क्या दिया? सोर्स इज नियर द स्लिट, इंसिडेंट बीम इज पैरेलल. नियर एंड इंसिडेंट बीम इज पैरेलल, ये हो नहीं सकता क्योंकि ये तो ऐसे डाइवर्ज करेगी. सो दिस बी इज ऑल्सो रॉन्ग. दिस सी विच इज कमिंग फ्रॉम इंफिनिटी, इफ दिस इज कमिंग फ्रॉम इंफिनिटी द प्लेन वेव फ्रंट विल बी इंसिडेंट ऑन इट and that will give the Fraunhofer diffraction. D, source is near to the slit and incident beam has converged at the slit. तो source यहाँ पर है और यहाँ से ये. Here is the source, this is the source and this is the light. This is also very well, no, this is not understood. So this is also wrong. So what we should do, यहाँ पर हमने लेंस लगाया और इसको ऐसे कन्वर्ज कर दिया, सो दिस इज ऑल्सो रॉन्ग. सो वट इज द राइट ऑप्शन? आंसर द राइट ऑप्शन इज सी. दीज रेज शुड बी पैरेलल एंड फॉर द पैरेलल अवर मीनिंग इज द सोर्स इज एट इन्फिनिटी एंड देन ओनली वी गेट ए प्लेन वेव फ्रंट हियर विच विल मेक ए डिफ्रैक्शन पैटर्न दैट इज नोन एज फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन. थैंक यू.
See this question. It says a plane wave of wavelength this is incident normally on a slit of width so much. The width of the principal maximum diffraction pattern. This is a question of diffraction. So for diffraction, we make a single slit. And here is the diffraction pattern. This is dark one on both sides, and this is central maxima. Okay, this is width of the slit. This is angle theta, and this dark is also at angle theta. This is angular separation for central maxima. We call it angular width. तो एंगुलर विड्थ कितनी होती है? तो आंसर है एंगुलर विड्थ 2 थीटा होती है. एंगुलर विड्थ इज 2 थीटा. और थीटा का रिलेशन हमको क्या मालूम है? वी नो दैट ए साइन थीटा इज इक्वल टू लैम्डा. ओके, और थीटा इज इक्वल टू लैम्डा अपॉन ए. ये रिलेशन हमको पता है. तो 2 थीटा कितना हो गया? दैट इज 2 लैम्डा अपॉन ए. दिस इज एंगल मेड हियर. ओके, द विड्थ ऑफ द प्रिंसिपल मैक्सिमम डिफ्रैक्शन पैटर्न ऑन द स्क्रीन एट ए डिस्टेंस 50 सेंटीमीटर. दिस इज 50 एंड विड्थ विल बी, देयर आर 4 ऑप्शंस and we have to find out this width w. ये हमें width चाहिए. ये width यहाँ से यहाँ तक straight line है, तो इस width का नाम क्या होगा? इस width का adjective क्या होगा? Linear. This is linear width of the central maxima. ये क्या है? ये angular फैलाव है. So this is known as angular width of the central maxima, 2 theta. ओके, ये इसके बराबर होती है. हमें लीनियर विड्थ चाहिए. तो एंगुलर विड्थ और लीनियर विड्थ में क्या रिलेशन है? इट इज़ अ वेरी सिंपल मैथमेटिकल रिलेशन. एंगल रेडियन में कैसे नापते हैं? आर्क अपॉन रेडियस. सो दिस आर्क इज डब्ल्यू, दिस एंड दिस इज रेडियस फॉर स्मॉल एंगल. ओके, सो दिस विल बी विड्थ डब्ल्यू अपॉन ये d. दिस इज इक्वल टू 2 थीटा. w अपॉन d इज इक्वल टू 2 थीटा एंड दिस 2 थीटा इज इक्वल टू 2 लैम्डा अपॉन a. सो व्हाट वी हैव टू फाइंड आउट? दिस w. सो w इज इक्वल टू दिस 2 d लैम्डा अपॉन a. अब हमारे क्वेश्चन में देखिए, हम वही टर्म निकाल रहे हैं जो हमको दी गई है. जैसे d कितना दिया है, लैम्डा कितना दिया है. ओके, सो लैम्डा इज इक्वल टू 2 इंटू डी ऑन ए विड्थ, दिस इज द विड्थ ऑफ द प्रिंसिपल, डिस्टेंस ऑफ 50 सेंटीमीटर. सो दिस इज 50 सेंटीमीटर. 50 सेंटीमीटर के लिए हमने लिख लिया 50 इंटू 10 टू द पावर माइनस 2. ये क्या हो गया? d. और लैम्डा कितना दिया है? लैम्डा इज 6250 एमस्ट्रॉन्ग. 6250 इंटू 10 टू द पावर माइनस 10. ये लैम्डा की वैल्यू हो गई. दिस इज टू बी डिवाइडेड बाई ए. ए इज वॉट? ए इज दिस ओपनिंग, स्लिट की विड्थ. एंड इन द सेकेंड लाइन इट इज गिवन द स्लिट हैज ए विड्थ ऑफ 2 इंटू 10 टू द पावर माइनस 2 एंड दैट इज सेंटीमीटर. 2 इंटू 10 टू द पावर माइनस 2 सेंटीमीटर. इफ वी कन्वर्ट दिस सेंटीमीटर इंटू मीटर, देन इट विल बी अनदर
10^-2। अब ये देखिए, ये भी मीटर में है, ये भी मीटर में है, ये भी मीटर में है, एवरीथिंग इज इन SI सिस्टम। ये बहुत ज़रूरी होता है। ओके, सो दिस इज विड्थ ऑफ दिस। और अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, -2 -2 +4, ये कैंसिल कर देते हैं। ओके, सो -2 + 2 ऊपर जाएगा, +2 हो जाएगा, दिस विल बी 10^-8। सो दिस इज 50 × 6250 × 10^-8 ये हम क्या निकाल रहे हैं, लीनियर विड्थ। ओके, सो दिस इज इक्वल टू, इसको हमने मल्टीप्लाई किया 0 0, दिस इंटू 10^-8, 1 2 3 4 5। अगर हम इसको 5 कर दें तो ये कितना हो जाएगा, 10^-3। और हमको मालूम है कि 10^-3 कितना होता है, आंसर है 10^-3 मीटर इज इक्वल टू मिलीमीटर। तो ये कितना हुआ, 3.125 मिलीमीटर। ओ, बट द आंसर्स आर गिवन इन सेंटीमीटर, सो नो प्रॉब्लम, वी विल मेक इट इन सेंटीमीटर। तो इसको हम यहाँ ले लेते हैं, 3.3। ओके, सो 3.125 इंटू 10^-3 मीटर। अगर इसको सेंटीमीटर बनाना है तो 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एंड नाउ इट इज सेंटीमीटर। तो 100 से मल्टीप्लाई किया तो ये क्या हो जाएगा, 10^-1, ये यहाँ पर आ जाएगा। तो इसको अब आपको थोड़ा सा केयरफुली करना है कि इसमें सेंटीमीटर ही आए। सो दिस विल बी 0.3125, दैट इज सेंटीमीटर। लेकिन इसमें तो हमारा आंसर कोई मैच नहीं करता है, तो हम ये देखते हैं कि 3125 तो सब आंसर में है, लेकिन पहला आंसर क्या है, 312.5 इंटू 10^-3, एंड दैट इज करेक्ट, 1 2 3। डेसिमल को 3 इधर ले जाइए तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं 312.5 इंटू 10^-3, और क्या रहेगा यूनिट, सेंटीमीटर। और ये बिल्कुल मैच हो गया किससे, नंबर ए से। सो दिस इज अवर ऑप्शन। तो इसमें क्या प्रिंसिपल हमको याद रहना चाहिए, एंगुलर विड्थ क्या होता है और लीनियर विड्थ क्या होता है। स्लिट से जब ये दो डार्क और डार्क ये दोनों लाइनों को हम मिलाते हैं तो ये वाली जो ओपनिंग है इतनी बड़ी हो गई है, सो दिस एंगल इज नोन एज एंगुलर विड्थ, 2 थीटा। और थीटा हमको पता है लैम्डा बाई ए होता है, तो 2 थीटा कितना होगा, 2 λ/a। ओके, अब इसी 2 थीटा की कैलकुलेशन हम लीनियर विड्थ से करते हैं, कौन सा फॉर्मूला लगा कर, ये हमने लगाया एंगल मेजर्ड इन रेडियन, दैट इज आर्क अपॉन रेडियस। सो दिस इज विड्थ अपॉन डी, सो विड्थ अपॉन डी इज इक्वल टू 2 थीटा। उसके बाद 2 थीटा की वैल्यू 2 λ/a रखी। नाउ हियर ये हमको फाइंड आउट करना है, दिस इज गिवन, दिस इज गिवन, दिस इज गिवन, और इससे हमने ये इक्वेशन यूज़ किया और इस इक्वेशन को यूज़ करके इन सब की वैल्यूज रख दी, एंड व्हाट वी गॉट इज विड्थ, लीनियर विड्थ। सो दिस इज हाउ वी डू इट। ओके, सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। सी द नेक्स्ट क्वेश्चन, इट सेज इन यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, लोकस ऑफ द पॉइंट पी लाइंग इन ए प्लेन विथ ए कॉन्स्टेंट पाथ डिफरेंस बिटवीन टू इंटरफेयरिंग वेव इज, सो मेनी शेप्स आर देयर। ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आपको वाकई बहुत सोचना पड़ेगा इसके लिए। देखिए किस तरह से, इन यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट,
उसमें हम क्या करते हैं, ये एक स्लिट है और ये मान लीजिए दूसरी स्लिट है, इस तरह से यहाँ दोनों से वेव निकलती हैं और इनमें से जो वेव निकलती हैं उनका कुछ ना कुछ आपस में पाथ का डिफरेंस होता है, और चूंकि पाथ का डिफरेंस होता है इसीलिए सुपरपोजिशन में या तो वो हमको मैक्सिमा देती हैं या मिनिमा देती, ये हमको मालूम है। जब पाथ डिफरेंस लैम्डा बाई टू है तो वो डार्क हो जाता है, दैट इज डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन, और जब पाथ डिफरेंस जीरो लैम्डा टू लैम्डा है तो वो कंस्ट्रक्टिव होता है, दैट इज कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन। ओके, यहाँ पर वो क्वेश्चन नहीं है। इनका क्वेश्चन ये है कि एक पॉइंट हमने कहीं पर भी लिया, लेट अस से यहाँ पर लिया, ये यहाँ पर हमने एक पॉइंट लिया, सॉरी यहाँ पर, और ये दोनों की लेंथ में हमको डिफरेंस दिखता है, ये वाला डिफरेंस, दिस इज द डिफरेंस ऑफ द वेव्स, दिस पाथ एंड दिस पाथ। तो इस पॉइंट पी में, ये एक पॉइंट का नाम लिखा हमने पी, डिफरेंस कितना, इतना मान लीजिए, ये वाला डिफरेंस 5 माइक्रोमीटर है या 50 माइक्रोमीटर है दोनों के पाथ में। क्या और कोई ऐसा पॉइंट हो सकता है जिसका पाथ डिफरेंस 50 हो? यस, अगर हम यहाँ नीचे लेते हैं या ऊपर लेते हैं तो पाथ डिफरेंस 50 नहीं मिलेगा, 52 ज़ा 100, 53 ज़ा 150, ऐसे मिलेंगे, उसके मल्टीपल मिलेंगे, लेकिन 50 पाथ डिफरेंस हमको चाहिए कांस्टेंट, वो कहाँ है? तो उसके लिए हमको इमेजिन करना है कि ये वाली लाइन को मैंने इतना छोटा कर दिया और इस लाइन को भी इतना ही छोटा कर दिया, दोनों को बराबर बराबर छोटा कर दिया, तो ये लाइन आ गई यहाँ पर और ये लाइन आ गई यहाँ पर। तो ये वाला पॉइंट जो मिला इसका पाथ डिफरेंस उतना ही है जितना कि इस पी का पाथ डिफरेंस था, ठीक है। अब आगे देखिए और कहाँ मिलेगा ये पी, तो आंसर है ये पी, फिर मैंने क्या किया, इन दोनों का पाथ डिफरेंस 50 था, इसको भी थोड़ा छोटा किया, इसको भी थोड़ा छोटा किया, फिर से डिफरेंस कितना है 50। अब इन दोनों को मैं फिर से इक्वल इक्वल छोटा करता हूँ, इक्वल, और इसको मिलाने के लिए इसको थोड़ा सा नीचे किया, इसको ऊपर किया, तो ये तीसरा पॉइंट मिला। अगर इसको ऐसा जोड़ देंगे तो ये पाथ डिफरेंस भी कितना आया 50। फिर दोनों को इक्वल इक्वल काटा और फिर यहाँ छोटा किया तो ये पाथ डिफरेंस फिर कितना आया 50। ऐसा करते करते हम यहाँ पहुँचते हैं, ये यहाँ से ये डिस्टेंस और यहाँ से ये डिस्टेंस, यहाँ भी कितना डिफरेंस आया इसका और इसका 50। तो दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, ये सारे पॉइंट में पाथ डिफरेंस कैसा है 50 कांस्टेंट। क्या और कहीं मिलेगा? आंसर है यस, इधर भी तो मिलेगा, फिर इसके ठीक इधर ये देखिए, ये भी 50, फिर इन दोनों को बराबर बराबर छोटा किया तो ये भी 50, फिर ये भी 50, ये भी 50, तो ये ऐसा। ये वो सारे पॉइंट्स हैं जिनका पाथ डिफरेंस कितना है, दिस माइनस दिस 50। और कोई 50 वाले आप सोच सकते हैं, प्लेन यही होना चाहिए, प्लेन नहीं बदलेगा। अगर इसी प्लेन में हम दूसरे लेते हैं तो ऐसा करते हैं, ये छोटा पोर्शन यहाँ और ये बड़ा वाला यहाँ, तो ये एक पॉइंट हमको मिला, दिस माइनस दिस इज अगेन 50, तो ये भी एक पॉइंट है। और इसी तरह से सिमेट्री क्या बताती है कि अब आप इसको 1 सेंटीमीटर बड़ा करिए, इसको भी 1 सेंटीमीटर बड़ा करिए, फिर से आपको क्या मिलेगा 50। फिर इसको 1 सेंटीमीटर बड़ा करिए, इसको भी 1 सेंटीमीटर बड़ा करिए 50। फिर इसको 1 सेंटीमीटर बड़ा, इसको भी 1 सेंटीमीटर बड़ा, फिर से दोनों का डिफरेंस 50। इस तरह से
बिल्कुल इसके मिरर शेप में हमको ऐसा मिलने वाला है। ये अब हर पॉइंट पे पाथ डिफरेंस 50, हर पॉइंट पे पाथ डिफरेंस 50, और ये ज्योमेट्री में आप शेप जानते हैं, ये शेप किसकी है? दिस इज हाइपरबोला, यस। सो दिस शेप इज हाइपरबोला। और फिर से इसके क्वेश्चन को पढ़ के एक बार देखिए, ये हमें क्या बताता है, दैट पॉइंट पी इज सच विच हैज ए कॉन्स्टेंट पाथ डिफरेंस बिटवीन द टू वेव्स, एंड वट इज द लोकस ऑफ पी, दैट मीन्स वट इज द लोकस ऑफ दैट पॉइंट पी, ऑल दोज लोकेशंस ऑफ द पॉइंट पी वेयर पाथ डिफरेंस रिमेन कॉन्स्टेंट, जो यहाँ पर है वही सब जगह है। तो ये सारे पॉइंट हमको मिले, और ये जो शेप आपको दिख रही है दिस इज हाइपरबोला। अब आप उसमें क्वेश्चन में देख लीजिए कि ये शेप कौन सी है, वेयर इज द आंसर, यस। सो इसमें दिया है हमको ए, हाइपरबोला। आपको मालूम है ये सर्कल है, ये इलिप्स है, ये पैराबोला है, स्ट्रेट लाइन है, और ये हाइपरबोला है। तो हमको कौन सी शेप मिलती है? ये हाइपरबोला की शेप मिलती है। इट मे बी हॉरिजॉन्टल, इट मे बी वर्टिकल, दिस वे डिपेंडिंग अपॉन द स्लिट्स। सो दिस इज अवर राइट आंसर फॉर इट। थैंक यू। सी दिस क्वेश्चन, इन यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट द स्लिट difference or the slit separation is 4.5 millimeter. Double slit experiment slit separation D is equal to 4.5 millimeter. Okay, and screen is at a distance of D, is at a distance of 1.5 meter. Okay. For a monochromatic light of wavelength 500 nanometer, the distance of third maxima from second minima. Distance को हम किससे लिखेंगे? मान लो height का distance है तो उसको हम लिखेंगे y. किसका? The distance of third maxima 3m from distance of second minima. ये distance हमको निकाल कर बताना है। देखिए match हो गया, okay। ये distance हम कैसे निकालेंगे? तो y of 3 maximum, ये हमको दोनों के फॉर्मूला याद होने चाहिए। तो मैक्सिमम ब्राइट फ्रिंज की हाइट हम किससे निकालते हैं? तो ये हाइट हम निकालते हैं वाई फॉर थर्ड मैक्सिमा इज एन इनटू इवन मल्टीपल ऑफ लैम्डा बाई टू इनटू डी बाई डी। अब यहाँ पर n की वैल्यू क्या आएगी? तो n की वैल्यू यहाँ पर आएगी 3. सो दिस इज 2 इंटू 3 लेमडा बाई 2 डी बाई डी। अब हाइट ऑफ सेकेंड मिनिमम, मिनिमम का फॉर्मूला क्या होता है? दैट इज ऑड मल्टीपल, ये odd multiple of lambda by 2, even multiple of lambda by 2 पे maxima मिलेगा, odd multiple of lambda by 2 पे minima मिलेगा। So this is lambda by 2 into d by d, ये आ गया। So second है, इसलिए हमने n की value क्या रखनी है? 2. So this is 2 to the 4 minus 1, 3. 3 lambda by d by d. So what is the distance between third maxima and second minima? इसमें से इसको माइनस कर दीजिए। So what we get is y third max minus height of
सेकेंड मिनिमम इज इक्वल टू दिस माइनस दिस. दोनों में कॉमन क्या है? दोनों में कॉमन है ये टू और यहां पर है वन. सो व्हाट वी गेट हियर, टू टाइम्स दिस वन टाइम दिस, इसमें से इसको माइनस किया, यू डू इट एंड यू विल फाइंड थ्री लैम्डा डी अपॉन टू डी कॉमन. दिस इज अवर आंसर. अब इस आंसर में और उस आंसर में, वो आंसर में न्यूमेरिकल वैल्यूज है, सो वी विल पुट द न्यूमेरिकल वैल्यूज हियर. दिस इज थ्री इंटू लैम्डा. लैम्डा की वैल्यू कितनी है? 500 नैनोमीटर. ओके, सो वी विल पुट इट 10^-9. ये मीटर बन गया. उसके बाद डी, डी की वैल्यू हमको कितनी दी है? 1.5 मीटर. इट विल रिमेन एज इट इज, देन टू बी डिवाइडेड बाय 2 × d, 2 × d, 4.5. अब इस सब को मल्टीप्लाई डिवाइड करिए और ये करने के बाद हमारा आंसर आएगा. ओके, लेट्स डू इट. कितना आएगा? वी विल सी इट. सो 2 × 4.5 = 9. 3 कैंसल्ड. सो दिस इज 250 × 10^-9. 250 × 10^-9. इसको हम मिलीमीटर में बनाते हैं, तो मिलीमीटर में हमको क्या चाहिए? माइनस थ्री. दिस इज मीटर. 2 × 4.5 d. 4.5 क्या था? मिलीमीटर. तो ये मैं भूल गया, यहाँ लिख लेते हैं माइनस थ्री. ये माइनस थ्री ऊपर आएगा तो इसको क्या बना देगा? माइनस सिक्स. सो दिस इज इक्वल टू 250 × 10^-6 मीटर. ओके, इसको हम क्या लिख सकते हैं? दिस इज इक्वल टू 10^-3. 250 = 0.25. सो यू सी हियर, दिस इज अवर ऑप्शन नंबर डी. तो जब भी आपको दो डिफरेंट ये मैक्सिमा और मिनिमा का डिस्टेंस निकालना है, दोनों का फॉर्मूला रखिए और डिफरेंस निकालिए और वैल्यूज रख के इस तरह से डिफरेंस आ जाएगा. थैंक यू. सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. द पोलराइजिंग एंगल ऑफ ग्लास इज 57. अब ये पोलराइजिंग का क्वेश्चन है और पोलराइजिंग एंगल इसमें पूछा गया है, तो हम याद करते हैं पोलराइजिंग एंगल क्या होता है. दिस इज ग्लास, ये एक पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है और ये इस पर नॉर्मल है. यहाँ पर हमने ये एक इंसिडेंट रे बनाई है और ये इसका एंगल है 57. ये जो इसमें से रिफ्रैक्ट होके इसमें जाएगा और कुछ रिफ्लेक्ट होके जाएगा, अगर ये पोलराइजेशन है तो एक तरह के वाइब्रेशन, वन टाइप ऑफ वाइब्रेशंस लाइक दिस, दे विल गो हियर. इट हैज गॉट बोथ टाइप ऑफ वाइब्रेशंस. कौन से? ये भी है और ये भी है. ये तो कुछ वाइब्रेशन ऐसे हैं और कुछ वाइब्रेशन ऐसे हैं जो कि इसके पैरेलल है. तो जो इस सरफेस के, ग्लास सरफेस के पैरेलल जो वाइब्रेशन हैं वो तो ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएंगे और जो इसके नॉर्मल हैं वो इसके में एब्जॉर्ब हो जाएंगे. तो यहाँ से जो वेव जाएगी, यहाँ से जो वेव जाएगी, रे जाएगी, इसके पास सिर्फ ये वाले वाइब्रेशंस हैं. दिस, ये यहीं पर बना सकता था, मैंने सेपरेट कर दिया. ये वाइब्रेशंस इसमें बचेंगे. दिस इज 100% पोलराइज्ड. अब अकॉर्डिंग टू रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन, अगर ये एंगल 57 है तो इसको भी कितना होना चाहिए? 57. इसमें से लाइट में से, बिकॉज दिस इज ग्लास, कुछ पोर्शन
इसमें भी आता है। ओके, अब अकॉर्डिंग टू अवर डेफिनेशन ऑफ रिफ्रैक्शन, इफ दिस इज आई देन वेयर इज आर? आंसर, द एंगल मेड विद नॉर्मल इज आर। ये अब हमसे पूछा जा रहा है कि आर की वैल्यू बताइए। ओके, वेरी सिंपल। इसमें हमको क्या याद आना चाहिए कि जब भी पोलराइजेशन होता है, द एंगल बिटवीन रिफ्लेक्टेड एंड रिफ्रैक्टेड, द एंगल बिटवीन रिफ्लेक्टेड एंड रिफ्रैक्टेड इज ऑलवेज 90 डिग्री। ये एक कंपल्सरी कंडीशन हमने नेचर में ऑब्जर्व की है। ओके, दिस वी रिमेंबर। नाउ अकॉर्डिंग टू अवर ड्रॉइंग, दिस इज 57 रीजन, एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड रिफ्लेक्शन, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। इफ दिस इज 57 एंड दिस इज 90, देन हाउ मच इज दिस? 33 डिग्री। 90 माइनस 57, इफ दिस इज 33, देन हाउ मच इज दिस? दिस टोटल इज 90 माइनस 33, सो दिस इज 57। नाउ अगेन दीज टू लाइन्स आर एट 90 डिग्री, आउट ऑफ दिस दिस इज 57। अगर ये 57 है तो ये कितना बचा? 33। सो एंगल आर इज इक्वल टू 33, और उसमें ऑप्शन देख लीजिए एंड देट विल शो यू। ओके, यस, एंगल आर इज 33, दिस इज ऑप्शन नंबर डी। तो ये कंडीशन हमको याद रहनी चाहिए। नंबर एक, एंगल ऑफ पोलराइजेशन वो होता है जिस पर पोलराइजेशन कंप्लीट होता है, और उस समय रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड वेव में 90 डिग्री बनता है। दिस वी शुड रिमेंबर। ओके, थैंक यू। सो वी गो टू द नेक्स्ट। टू ऑब्जर्व डिफ्रैक्शन, द साइज ऑफ ऑब्स्टिकल, ऑब्स्टिकल का साइज कितना बड़ा होना चाहिए कि हमको डिफ्रैक्शन पैटर्न दिखे। यहाँ पर हमने एक ऑब्स्टिकल लगाई और इधर से वेव्स को भेजा, तो ये जो ऑब्स्टिकल का साइज है, ये साइज या गोल मान लीजिए, ये साइज, ये कितना बड़ा होना चाहिए कि यहाँ पर जब इसका शेडो आएगा तो उस शेडो में हमको क्या दिखेगा? दिस डार्क, देन दिस ब्राइट, ब्राइट, दिस इज अगेन डार्क एंड अगेन दिस इज ब्राइट। इस तरह से ये हमको दिख सक, सॉरी थोड़ा सा गलत हो गया, इसमें इसके कंपैरिजन में ये जो डार्क है, दिस शुड ऑलवेज बी स्मॉलर लाइक दिस, दिस वे, और इसके बाद ब्राइट डार्क, ब्राइट डार्क, ऐसे आते जाएंगे। ये पैटर्न हमको दिखना चाहिए, देन वी से वी आर एबल टू सी द डिफ्रैक्शन पैटर्न। अब अगर ये वाला साइज बहुत बड़ा है, ये एंड ये हमारी वेव है, ये वेवलेंथ है, इस वेवलेंथ के कंपैरिजन में ये साइज बहुत बड़ा है, तो हम क्या देखते हैं कि यहां पर शेडो करीब करीब इतना ही बनता है एंड वी आर नॉट एबल टू सी द पैटर्न। तीसरा, अगर हमारा ऑब्स्ट्रक्शन इतना है, अगेन वी आर गेटिंग दिस वेव, सेम वेव, ये इसका साइज है इतना बड़ा, इतना बड़ा, और ये हमारी वेव है लैम्डा, और ये साइज भी कितना है, ये साइज भी कितना है लैम्डा। यहाँ पर ये है लैम्डा और ये उसका जो साइज है लैम्डा, और इसका जो साइज है दैट इज 500 लैम्डा बड़ा। ये तीसरे में ये साइज है लैम्डा, वेव वही है
लेकिन इसको जो हमने किया है दिस इज लैम्डा अपॉन 20, इतना छोटा है. तो ये वेव ऐसे आई एंड वी सी नो पैटर्न. एंड दिस मेक्स योर आंसर वेरी क्लियर कि साइज कितना होना चाहिए ऑब्स्ट्रक्शन का. दैट शुड बी कंपेरेबल विद लैम्डा. इट मे बी लैम्डा, इट मे बी 5 लैम्डा, 10 लैम्डा, 2 लैम्डा, बट वेरी क्लोज टू लैम्डा, टू द ऑर्डर ऑफ द लैम्डा, राइट. सो दिस इज 0.1 लैम्डा टू 9 लैम्डा यू कैन से. सो दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ द लैम्डा. और 0.6 लैम्डा टू एग्जैक्टली मैथमेटिकली 0.6 लैम्डा टू 1.4 लैम्डा, दैट इज टू द ऑर्डर ऑफ लैम्डा. So in that case, it will give us pattern. And if it is much larger, no pattern. If it is much smaller, no pattern. So that will give the answer of this question, that to observe, it should be lambda. Should be much larger, no relation. Should be order of the wavelength and should be lambda by 2. So the answer is it should be of the order of wavelength. This. Okay. So this is how we can do it.